हेलो मॉमीज, मॉमीज टू बी एंड डैडीज टू। वेलकम टू इंडियन मॉम्स एक्सप्रेस। आज मैं आप लोगों के साथ कोल्ड एंड कफ की रेमेडीज शेयर करूंगी जो कि आप यूज कर सकते हैं अगर आपका बेबी है 0 to 6 मंथ्स का। कोल्ड एंड कफ को ट्रीट करना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप बेबी की नोज ब्लॉक है तो एक तो वो फीड नहीं ले पाएंगे, सेकेंडली बेबी कफ की वजह से बहुत स्पिटअप्स भी कर सकते हैं, तो जितनी फीड लेंगे उतनी जो है कफ की वजह से बाहर भी आ सकती है। इसीलिए उसको इमीडिएटली ठीक करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और अगर आप इनिशियली ही उसको होम रेमेडी से ट्राई करेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। फिर क्या होगा कि बेबी की बॉडी जो है अकस्टम्ड हो जाएगी ये होम रेमेडीज़ की, और आपको बाकी मेडिकेशंस पे डिपेंड नहीं होना पड़ेगा। तो जैसे ही हल्का सा बेबी को कोल्ड कफ लगे आप ये रेमेडी स्टार्ट कर दें, जिससे बेबी की बॉडी जो है इन रेमेडीज से अकस्टम्ड हो जाए और फिर आपको मेडिकेशन पे डिपेंड नहीं रहना पड़े। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा है तो आपको डेफिनेटली डॉक्टर को दिखाना ही पड़ेगा। तो रेमेडी स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ पॉइंट्स डिस्कस करना चाहूँगी। फर्स्ट इज, होम रेमेडीज़ आप तभी कर सकते हैं जब बिल्कुल ही स्टार्ट हो कोल्ड और कफ की और आप इनिशियली ही उसको पकड़ लें। अगर वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है तो वो रेमेडीज़ काम नहीं करेंगी, या फिर काम करेंगी भी तो भी उसमें बहुत टाइम लग जाएगा और उतने टाइम तक बेबीज़ को प्रॉब्लम होती रहेगी। इसीलिए आपको जैसे ही लगे कि बेबी को हल्का सा कोल्ड एंड कफ स्टार्ट हो रहा है आप ये रेमेडीज स्टार्ट कर दें, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो फिर आपको एंटीबायोटिक्स या फिर नेबुलाइजर की ज़रूरत पड़ सकती है। इसीलिए अगर तो कोल्ड एंड कफ बहुत ज़्यादा बढ़ गया है तो आप होम रेमेडीज़ पे रिलाई मत करें, सीधा डॉक्टर को दिखा दें ताकि डॉक्टर मेडिसिन से उसको जल्दी से क्योर कर सके। क्योंकि बेबी बहुत छोटा है और अगर बहुत ज़्यादा उसको कफ हो जाएगा तो वो फीड भी नहीं ले पाएगा और बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाएगी। इसीलिए रेमेडीज़ आपको बिल्कुल इनिशियल स्टेज पे स्टार्ट कर देनी है, और अगर आपने इनिशियल स्टेज पे स्टार्ट कर दी तो नथिंग लाइक दैट, फिर तो ये रेमेडीज़ जो है बेस्ट हैं और ये वर्क करेंगी ही करेंगी। सेकेंडली, आपको कोई भी रेमेडी हो बहुत ध्यान रखना है बच्चे के साथ करते हुए, क्योंकि बच्चा बहुत छोटा है, अभी 6 मंथ्स का भी नहीं हुआ है। सारी रेमेडीज करते हुए आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि बेबी के लिए बिल्कुल करेक्ट वे से आप उसे करें और बिल्कुल भी हार्म ना हो। तो आइए स्टार्ट करते हैं अब रेमेडीज से। फर्स्ट रेमेडी है ब्रेस्ट फीड। बेबी को कोल्ड एंड कफ है तो आप ब्रेस्ट फीड बेबी को कराते रहें, क्योंकि उससे बेबी के अंदर एंटीबॉडीज जाएंगी और जो इन्फेक्शन है उससे उसकी बॉडी अपने आप फाइट करेगी। तो ब्रेस्ट फीड कराना बहुत ज़रूरी है। ब्रेस्ट फीड में बहुत पावर होती है ये छोटी मोटे वायरसेस और इन्फेक्शन से लड़ने की और उनको क्योर करने की, इसलिए ब्रेस्ट फीड कराना मत छोड़ें। तो ब्रेस्ट फीड ज़रूर कंटिन्यू रखें और कराते रहें। सेकेंड है अजवाइन और गार्लिक की पोटली। आप क्या करें, अजवाइन और गार्लिक को तवे पे गरम कर लें, अच्छे से रोस्ट कर लें। उसको रोस्ट करने के बाद उसको एक कॉटन के या मसलिन क्लॉथ में बांध के बेबी के पास रख दें। तो जो उसकी स्मेल होगी उससे जो है बेबी का कोल्ड एंड कफ जो है वो क्योर हो जाएगा। बेबी की जो नोज़ है अगर ब्लॉक्ड होगी तो वो भी अनब्लॉक होगी। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि ये आप बेबी से दूर रखें, क्योंकि ये गर्म होगा, और आप एकदम गर्म तो रखें ही ना बेबी के पास, ताकि गलती से भी बेबी का हाथ या पैर उस पर ना लगे। तो इसलिए आप देख ले, अपने हैंड पे लगा के देखें, जब वो वार्म हो और उसकी फ्रेगनेंस आ रही हो उस टाइम पे आप बेबी से थोड़ा सा दूर उसको रख दें कि बस बेबी को उसकी फ्रेगनेंस मिल जाए, जिससे उसको हेल्प होगा कोल्ड एंड कफ में। नेक्स्ट है मस्टर्ड ऑयल मसाज। आपको क्या करना है, मस्टर्ड ऑयल को गरम करना है। जब वो गरम हो जाए उसमें 4 to 5 क्लोव्स ऑफ गार्लिक डालने हैं और उसके बाद आपको उसमें अजवाइन डालना है। अच्छे से जब गार्लिक ब्राउन टर्न हो जाएगा और अजवाइन भी पक जाएगी तब आप उसे बंद कर दें और उसको ठंडा होने दें। फिर बिल्कुल हल्का सा जब वो ल्यूकवार्म हो, बहुत हल्का सा, मतलब आपको देखना है कि अगर आपको इतना सा भी ज़्यादा लग रहा है तो बेबी को तो और ज़्यादा लगेगा। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि बिल्कुल हल्का सा ल्यूकवार्म होना चाहिए। उससे बेबी की चेस्ट पे, बैक पे और पैर के नीचे आप मसाज करें और फिर बेबी को आराम करने दें। रात को भी आप ऐसे कर सकते हैं कि आप ये मसाज करके बेबी को सुला दें, उससे उसको बहुत आराम मिलेगा कोल्ड एंड कफ में। आपको ये ध्यान रखना है चाहे गर्मियाँ भी हों तो भी आप एसी ऑन ना करें। ये रेमेडी करने के बाद एटलीस्ट 1 to 2 आवर्स तक एसी ऑन ना करें। उसके बाद आप कर सकते हैं, लेकिन 1 to 2 आवर्स या जितने टाइम तक आप अवॉइड कर सकते हैं एसी ऑन मत करें। नेक्स्ट है स्टीम।
स्टीम देते हुए भी आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है बेबी को, क्योंकि बेबी बहुत छोटा है। इसलिए जो मुझे बेस्ट वे लगता है और जो मैंने यूज़ किया है जब मेरा बेबी बहुत छोटा था, वो ये है कि आप बेबी को अपनी गोदी में लिटा लें। अगर आप बेड पे बैठे हुए हैं, बेबी को अपनी गोदी में लिटाएं और साइड पे जो है स्टीमर ऑन कर दें। उससे क्या है कि बेबी को इनडायरेक्ट स्टीम मिल जाएगी और उसकी जो ब्लॉक नोज है वो भी खुल जाएगी और अंदर जो कफ होगा वो भी रिलीज होगा। बेबी को गोदी में लेके साइड में आप स्टीमर चला दें, वो मुझे बेस्ट लगता है स्टीम देने का तरीका बेबी को, क्योंकि उससे जो है डायरेक्ट स्टीम नहीं आएगी बेबी के फेस पे, उसको गर्म भी नहीं लगेगा और वो काम भी कर देगी। नेक्स्ट एक और तरीका होता है कि आप वॉशरूम, क्योंकि वॉशरूम जो है एक क्लोज स्पेस होती है और छोटी जगह होती है, रूम तो बहुत बड़ा होता है, उसमें तो अगर आप बेबी को दूर रखेंगे तो नहीं चलेगा, लेकिन आप वॉशरूम में कर सकते हैं कि आप वॉशरूम में स्टीमर चला दें और फिर बेबी को लेके थोड़ी दूर खड़े हो जाए। लेकिन मुझे ये बेड वाला बेस्ट लगता है, बहुत ईजिली हो जाता है, बहुत सही वे है बेबी को स्टीम देने का। नेक्स्ट है कि आप एक थोड़ा सा हल्का सा गर्म कपड़ा लेके बेबी के यहाँ चेस्ट पे, बैक पे कॉम्प्रेस करें, जिससे जो है कफ रिलीज हो। तो आप क्या कर सकते हैं, एक कपड़े को आयरन कर दें और फिर जब वो बिल्कुल हल्का गर्म रह जाए, मतलब आपको बहुत इसमें ध्यान रखना है कि ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। बेबी की स्किन बहुत सेंसिटिव होती है, बेबी बहुत छोटा है, तो आपको टेम्परेचर का हर रेमेडी में ध्यान रखना है कि टेम्परेचर बहुत हल्का होना चाहिए बेबी के हिसाब से। फिर उसको जब वो बेबी को लगाने लायक हो जाए तब आप उससे बेबी के कॉम्प्रेस करें चेस्ट पे और बैक पे, उससे भी कफ रिलीज होने में बहुत हेल्प होगा। तो हर रेमेडी में टेम्परेचर का आप बहुत ध्यान रखें। स्टीम वाली रेमेडी सच में बहुत अच्छी है, आप साइड में रख के चलाएं, बहुत हेल्प होगा बेबी को। नेक्स्ट है सेलाइन ड्रॉप्स। बेबी की नोज ब्लॉक होती है तो बेबी फीड भी नहीं ले पाते, बहुत क्रैंकी हो जाते हैं। इनफैक्ट बड़े ही जब कोल्ड एंड कफ होता है तो बहुत प्रॉब्लम होती है, मतलब कोल्ड एंड कफ सबसे ज़्यादा बेकार चीज़ लगती है, उससे हेडेक भी हो जाता है और नोज़ ब्लॉक होती है तो आप कुछ नहीं कर पाते, कुछ किसी चीज़ का टेस्ट भी नहीं आता है, तो बेबीज़ तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। इसीलिए अगर बेबी फीड नहीं ले पा रहा है तो नेजीवियन या नेजो क्लियर, ये सब सेलाइन ड्रॉप्स आती हैं जो मेडिकल शॉप पे मिल जाती हैं, जो पीडियाट्रिक ड्रॉप्स होती हैं और 0 to 6 मंथ्स के बच्चे को हम दे सकते हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, फीड कराने से 15 मिनट्स पहले वो ड्रॉप्स बेबी के नोज़ में डाल दें और फिर उसके बाद फीड कराएं, जिससे बेबी ईजिली फीड ले पाए। तो ये एक इंस्टेंट रेमेडी है। नहीं तो स्टीम भी बहुत अच्छा वर्क करता है, आप पहले बेबी को स्टीम दे दें और फिर बेबी को फीड कराएं, बहुत इजीली बेबी फीड कर लेगा और उसको प्रॉब्लम भी नहीं होगी। कोल्ड एंड कफ जो है बेबीज़ को होता ही होता है। बेबी एक क्लोज्ड एनवायरनमेंट में मदर के वूम में रहते हैं, उसके बाद जब वो बाहर आते हैं उनके लिए एनवायरनमेंट बिल्कुल अलग होता है, एटमॉस्फेयर बिल्कुल अलग होता है। कभी ठंड हो रही है, कभी गर्मी हो रही है, या बेबी को कभी ठंड लग रही है, कभी गर्मी लग रही है, नहीं तो मिट्टी है, पॉल्यूशन है, ये सारी चीज़ें होती, इससे बेबी एकस्टम नहीं होता है। तो कोल्ड एंड कफ होना बहुत ही कॉमन है, हर बेबी को होता ही होता है। लेकिन अगर हम उसको इनिशियली पकड़ लेंगे और इनिशियली ट्रीट कर देंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा कि आप ये होम रेमेडीज से जो है बेबी का कोल्ड एंड कफ ठीक कर दें। आई होप आई वॉज एबल टू हेल्प यू विद माई वीडियो। अगर आपका कोई और क्वेश्चन, कंसर्न या क्वेरी आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, नहीं तो मुझे मेल भी कर सकते हैं। इफ यू लाइक द वीडियो प्लीज गिव इट अ थम्स अप एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल फॉर मोर वीडियोज रिलेटेड टू मॉमीज एंड बेबीज। आई विल सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय, टेक केयर।